वालेकुम जी नाज़रीन, आपको मावी कश्मीर के यूट्यूब चैनल पर आने पर खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बदर से अपने पिंड चौके समानी की तरफ जा रहे थे तो रास्ते में पानी का बहाव बहुत तेज़ था। कुनबेली के मकाम पर हम रुके हुए हैं, तो आइए आपको दिखाते हैं कि पानी का बहाव कितना तेज़ है और लोगों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तो आइए नाज़रीन चलते हैं। जी नाज़रीन, आप पानी का बहाव देख सकते हैं कितना तेज़ है और लोगों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ये देखें कितना बड़ा हजूम यहाँ रुका हुआ है पानी की वजह से।